Hello everyone, welcome back to one more online lecture of UGC NET GSET for the students of commerce. So my dear student, in the last session we have done a discussion of forfeiture of shares. As I have told you, this is the most important topic as far as concern to your एग्जामिनेशन. अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो यूजीसी नेट जीसेट और जीपीएससी जीईएस क्लास टू के लिए, तो यहां से आपका एक या दो क्वेश्चन आने वाले हैं, आना ही है. यू विल हैव ईदर वन और टू क्वेश्चन फ्रॉम शेयर कैपिटल ट्रांजैक्शन, एंड आउट ऑफ दैट शेयर कैपिटल ट्रांजैक्शन वी हैव डन 6 lectures till today. Today's session is a very special because we are going to discuss some previous year's papers, previous year's MCQs also. So let's start without wasting time. In the last session we have done the forfeiture. I have already told that forfeiture along with reissue is important. Forfeiture भी करना है हमें और उसके साथ में reissue. देखो बहुत सारे बच्चे जो बोलते कि सर ये चैप्टर समय दिमाग में उतरते ही नहीं है, मतलब ये कैसे forfeiture होता है reissue. मैं गारंटी देता हूँ अगर आप एक या दो बार इस सेशन को देख लोगे तो आपका ये जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा. सो लुक एट हियर व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इन शेयर forfeiture. Some shareholders may fail to pay amount due on calls. This is called as call scenarios. A company can cancel this type of share, which is called as forfeiture. So cancellation of equity share is known as share forfeiture. When shares are forfeited, the name of that shareholder is removed from register of members. यहाँ से question बन सकता है आपका. Now forfeiture जो हमने किया, वी हैव 5 डिफरेंट फॉर्म्स फॉरफीचर ऑफ फुल्ली पेड अप शेयर्स, तो उसका अकाउंटिंग कैसे करना है. फॉरफीचर ऑफ पार्टली पेड अप शेयर्स, फॉरफीचर ऑफ शेयर्स ओरिजिनली इशूड एट डिस्काउंट, फॉरफीचर ऑफ शेयर्स ओरिजिनली इशूड एट प्रीमियम, प्रीमियम अमाउंट इज इन एरियर्स अलॉन्ग विथ शेयर अलॉटमेंट, एंड द लास्ट वन फॉरफीचर ऑफ शेयर्स ओरिजिनली इशूड एट प्रीमियम बट allotment money is received along with premium. Clear? So this is what we have done in the last session. We have also remembered that called up amount on share is debited at the time of forfeiture. Ye humne karke rakha hai. The amount received on forfeited shares are transferred to share forfeiture. Yahan se question ban sakta hai. Share jab forfeit hota hai to jo received amount hai wo kahan pe transfer karna hai hame? Share forfeiture mein. The amount not received, that is in arrears, is transferred to separate, either in allotment or first call, second and final call. If shares are issued at discount, that discount must be credited at the time of forfeiture. तो ये जो discount वाला shares होगा, जो issue at discount होगा, उसमें आपको थोड़ा ध्यान देना है. बाकी premium वाला में कुछ ध्यान ज्यादा देना नहीं है. Look at here, if these are shareholders, if shares are forfeited, then shareholder is removed. But if that shares cancelled, forfeited shares are reissued to another persons, that are to be added in register of members. Clear? So this is simply reissue, graphical representation of reissue of forfeited shares. When forfeited shares are further issued to public, it is said to be reissue of shares. मतलब अगर public को forfeited cancel किए हुए shares फिर से issue करते हैं तो उसको reissue बोला जाता है. देखो ये एक type का issue of shares ही है, पर accounting treatment थोड़ी हम different करेंगे. For understanding the concept of reissue, one must need to understand the concept of forfeiture.
ये मैंने आपको पहले बोल के रखा था, अगर आपको री इश्यू समझना है तो पहले बहुत ही अच्छी तरह से आपको फॉरफीचर सीखना पड़ेगा। सिंपल एंट्रीज टू बी पास्ड विथ बैंक अकाउंट डेबिटेड फॉर री इश्यू ऑफ शेयर्स। री इश्यू होगा मतलब अगर कैपिटल इंक्रीज हो रही है तो बैंक अकाउंट डेबिटेड टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट। लुक एट हियर, वी हैव फोर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ री इश्यू ऑफ फॉरफिटेड शेयर। मतलब जो री इश्यू होंगे वो कैसे होने वाले हैं। नंबर वन, ऑल द फॉरफिटेड शेयर्स आर री इश्यूड। मतलब जितने शेयर्स कैंसिल किए हैं, माना कि 1000 शेयर्स कैंसिल किए हैं तो 1000 शेयर्स री इश्यू करने हैं। ऑप्शन टू, फॉरफिटेड पार्शियल फॉरफिटेड शेयर्स आर री इश्यूड। मतलब 1000 शेयर्स फॉरफिट हो रहे हैं पर उसमें से री इश्यू करना है हमें 800 शेयर्स। तो कुछ पूरे का पूरा जो फुल्ली फॉरफिटेड शेयर्स है उन सभी शेयर्स को री इश्यू नहीं किया जा रहा है, कुछ कम शेयर्स को री इश्यू किया जाता है। तब हमें री इश्यू की इफेक्ट कैसे देनी है। नंबर थ्री, इश्यू शेयर फॉरफिटेड शेयर्स री इश्यूड विच आर ओरिजिनली इश्यूड एट डिस्काउंट। मैंने आपको बताया वैसे ही जब डिस्काउंट होगा तो आपको ध्यान रखना है, शेयर्स अगर ओरिजिनल डिस्काउंट से इश्यू हुए हैं और वो फॉरफिट होते हैं उसका री इश्यू कैसे करना है, और फॉरफिटेड शेयर्स री इश्यूड विच आर ओरिजिनली इश्यूड एट प्रीमियम। मतलब प्रीमियम से इश्यू हुए थे उसको फॉरफिट किया और फिर उसे री इश्यू कर रहे हैं। तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट जो होगी वो हम मेनली चार डिफरेंट तरीके से समझेंगे। सभी फॉरफिटेड सभी कैंसिल किए हुए शेयर्स को री इश्यू करेंगे, कुछ कम शेयर्स जो फॉरफिट किए उसमें से कम शेयर्स पार्शियल शेयर्स को री इश्यू करेंगे, और इश्यूड एट डिस्काउंट फॉरफिटेड एंड री इश्यू। लुक एट हियर, डायरेक्टर्स कैन री इश्यू द शेयर्स एज पर प्रोविजन कंटेंड इन द आर्टिकल। फॉरफिचर होता है फिर वो शेयर्स को री इश्यू कर सकते हैं, बट फॉर री इश्यू सम मिनिमम प्राइस इज लेड डाउन इन द एक्ट। द कंपनी शुड गेट द लास्ट अनपेड अमाउंट ऑन फॉरफिटेड शेयर्स। दैट इज इट कैन इश्यू द फॉरफिटेड शेयर्स एट मैक्सिमम डिस्काउंट इक्वल टू द अमाउंट फॉरफिटेड फ्रॉम प्रीवियस शेयर होल्डर। ये क्या है, समझो आप कि एक शेयर्स है जिसकी फेस वैल्यू 10 रुपये है, 10 रुपये में से 6 रुपये नहीं मिले, कितने मिले, 4 रुपये मिल गए। मतलब 4 रुपये मिल गए, अब जब वो री इश्यू करेंगे तो मिनिमम आपको 6 रुपये तो लेने ही लेने हैं, जो एरियर्स है वो आपको लेना ही है। समझ में आ रहा है, मिनिमम। मूविंग फर्दर, इन सिंपल वर्ड्स, द अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम द डिफॉल्टिंग मेंबर एंड द न्यू शेयर होल्डर मस्ट बी इक्वल टू कॉल्ड अप अमाउंट। समझ में आ रहा है, जैसे मैंने आपको बोला कि 4 रुपये ऑलरेडी पहले मिल चुके हैं, तो अभी जब री इश्यू करोगे तो आप 6 रुपये मंगवा सकते हो, मिनिमम 6 मंगवाने हैं, तो 6 + 4 कितना हो गया, 10। तो ये आपको याद रखना है, रिसीव्ड फ्रॉम ओल्ड शेयर होल्डर्स प्लस री इश्यू दैट मस्ट बी इक्वल टू कॉल्ड अप अमाउंट और हायर देन दैट, उससे कम नहीं होना चाहिए। अगर उससे कम इश्यू होगा देन इट इज कंसिडर्ड एज शेयर्स इश्यूड एट डिस्काउंट विच इज इलीगल। सी हियर, द डिस्काउंट शुड नेवर बी डेबिटेड टू डिस्काउंट अकाउंट बट इट इज ट्रांसफर टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट। मतलब जब डिस्काउंट आएगा री इश्यू के टाइम पे तो वो डिस्काउंट अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करेंगे हम। 10 रुपये का शेयर 8 रुपये से री इश्यू हो रहा है तो जो 2 रुपये है वो डिस्काउंट नहीं है, दैट इज एडजस्टेड टुवर्ड्स लॉस, लॉस ऑन फॉरफीचर एंड री इश्यू। सो दैट इज ट्रांसफर टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट, दैट इज डेबिटेड टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट। लुक एट हियर, 1000 शेयर्स ऑफ मिस्टर राम वॉज फॉरफिटेड फॉर द नॉन पेमेंट ऑफ फाइनल कॉल ऑफ ₹3 पर शेयर। द इश्यू प्राइस वॉज ₹10। 1000 शेयर्स है राम के पास, वो 3 रुपये नहीं मिल रहे हैं। लुक एट हियर, फॉरफिटेड इफेक्ट, रिसीव्ड अमाउंट ₹7, नॉट रिसीव्ड अमाउंट ₹3। यहां तक क्लियर, रिसीव्ड नॉट रिसीव्ड। नाउ फॉर री इश्यू, लुक एट हियर, the unpaid amount is ₹3 on shares. A company should at least get ₹3 per share. मतलब जो आगे नहीं मिले हैं कम से कम उसको 3 रुपये मिलने चाहिए अब।
So the maximum discount company can give at reissue is ₹7 per share. समझे आप? पहले ₹7 मिल गए थे, अब उसको मिनिमम कितने लेने हैं? ₹3 तो लेने ही है. लुक एट हियर, reissue इफेक्ट, received from old shareholder ₹7, received from new shareholder ₹3, so total called up amount on share is ₹10. तो ये आपको समझ में रखना है, यहां से MCQ बन सकता है आपका, मिनिमम अमाउंट वाला. क्लियर? ओके, सी हियर सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर देयर. अ कंपनी कैन नॉट रीइश्यू इट्स फॉरफिटेड शेयर्स एट डिस्काउंट एज इट इज इलीगल एज पर एक्ट, जो मैंने आपको बताया. इट कैन ओनली रीइश्यू शेयर्स एट डिस्काउंट विच वेयर ओरिजिनली इश्यूड एट डिस्काउंट. जो शेयर डिस्काउंट से इश्यू हुए हैं वही शेयर्स को वो रीइश्यू कर सकते हैं डिस्काउंट से. अ कंपनी कैन रीइश्यू इट्स फॉरफिटेड शेयर्स एट हायर प्राइस विच इंक्रीजेस प्रॉफिट और रिजर्व्स इन शेयर फॉरफिचर अकाउंट विच इज लेटर ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व. ये हम आगे जैसे प्रैक्टिकल करेंगे देखेंगे. कंपनी जो है वो हायर अमाउंट से रीइश्यू करेंगे. आफ्टर ट्रांसफरिंग शेयर फॉरफिचर अकाउंट टू कैपिटल रिजर्व शेयर फॉरफिचर अकाउंट विल बी क्लोज. क्लियर? So, moving further, there are four forms of reissue. One, all the forfeited shares are reissued. Number two, partial forfeited shares are reissued. Number three, forfeited shares reissued which are originally issued at discount, and forfeited shares reissued which are originally issued at premium. तो ये हो गए हमारे चार अलग अलग केसेस फॉर रीइश्यू. लेट्स लुक एट दी ऑल दी रीइश्यू इन डिटेल. लुक एट हियर, अ कंपनी फॉरफिटेड 1000 शेयर्स ऑफ ₹10 ईच फॉर नॉन पेमेंट ऑफ फाइनल कॉल ऑफ ₹3. दीज शेयर्स वेर रीइश्यूड एट ₹6 पर शेयर. मतलब 1000 शेयर्स है जिस पे ₹10 मंगवाए हैं और फाइनल कॉल ₹3 नहीं मिले हैं और वो फॉरफिचर हो रहे हैं. सो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ फॉरफिचर? सी हियर, फर्स्ट हियर ऑल द शेयर्स आर रीइश्यूड. दीज शेयर्स वर रीइश्यूड एट ₹6 पर शेयर. सो लुक एट हियर, दिस इज एन इफेक्ट ऑफ फॉरफिचर. शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू शेयर फॉरफिचर अकाउंट टू फाइनल कॉल अकाउंट. मतलब ये रिसीव्ड 7000, एरियर्स 3000. क्लियर? ये हो गया हमारा फॉरफिचर. नाउ रीइश्यूड एट ₹6. सो रीइश्यू ₹6 से हो रहा है तो यहां पे ₹4 डिस्काउंट है. सो जैसे हमने आगे डिस्कशन किया, डिस्काउंट और लॉस ऑन रीइश्यू इज ट्रांसफर टू शेयर फॉरफिचर. डिस्काउंट में अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करना है, हमें कहां पे ट्रांसफर करना है? शेयर फॉरफिचर में. सो बैंक अकाउंट डेबिटेड विथ 1000 शेयर्स मल्टीप्लाइड विथ ₹6, क्योंकि ₹6 से रीइश्यू हो रहा है, एक्चुअल ₹6 हमें मिल रहे हैं. शेयर फॉरफिचर अकाउंट डेबिटेड 1000 शेयर्स एट ₹4 टू शेयर कैपिटल अकाउंट 10000. ये हो गया रीइश्यू. ये हो गया फॉरफिचर, जहां पे कैपिटल कैंसिल कर रहे हैं इसलिए डेबिट हो रही थी. ये हो गया रीइश्यू, कैपिटल क्रेडिट. Now we have to transfer share forfeiture account balance to the capital reserve. अभी देखो 1000 shares forfeited, 1000 shares reissued. Forfeiture भी 1000 है, reissue भी 1000 है. तो यहाँ पे forfeiture credit कितना था? 7000. Debit कितना है? 4000. So how much balance is there? 3000. That 3000 is directly transferred to capital reserve. Share forfeiture account debited to capital reserve. पर ऐसा आप direct transfer कब कर सकते हो? जब आपके सभी forfeited shares reissue हो जाएंगे. माना कि अगर यहाँ पे forfeited 1000 shares है और reissue 800 हुआ है, तो आप ऐसे direct transfer नहीं कर सकते हो. जो हमने यहाँ पे किया है वो आप direct transfer नहीं कर सकते हो. सभी फॉरफिटेड शेयर्स रीइश्यू हो रहे हैं तो आप डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हो. क्लियर? सो दिस इज ऑल द शेयर्स फॉरफिटेड आर रीइश्यूड. कम टू द नेक्स्ट फॉर्म. अ कंपनी फॉरफिटेड
1000 shares of rupees 10 each for non-payment of final call of rupees 3. Out of forfeited shares, only 700 shares were reissued at rupees 6 per share. आगे वाला जो क्वेश्चन थे सेम क्वेश्चन है, पर प्रीवियस क्वेश्चन में 1000 शेयर्स फॉरफीचर थे, 1000 शेयर्स रीइश्यू थे। यहां पे फॉरफीचर जो है वो 1000 का है, पर रीइश्यू सिर्फ 700 शेयर्स का ही करना है। सो दिस इज एन इफेक्ट ऑफ शेयर फॉरफीचर, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिटेड विथ 1000 शेयर्स एट रुपीज 10 टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट रिसीव्ड अमाउंट टू शेयर फाइनल कॉल अकाउंट नॉट रिसीव्ड अमाउंट। क्लियर? ये जो ब्रैकेट में लिखा है ये आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ समझने के लिए है। तो ये हो गया फॉरफीचर। अभी रीइश्यू, कितने शेयर्स रीइश्यू हो रहे हैं? सिर्फ 700 शेयर्स। सो 700 मल्टीप्लाइड विथ 6, 700 मल्टीप्लाइड विथ 4, दैट इज शेयर फॉरफीचर टू शेयर कैपिटल। 700 शेयर्स ही रीइश्यू कर रहे हैं, इसलिए 700 मल्टीप्लाइड विथ 10 रुपीज पर शेयर। Clear? So this is reissue of 700 shares. Now, if you are transferring 7000 share forfeiture here, 2800 share forfeiture debited on reissue. अगर आप direct transfer कर रहे हो 7000 credit share forfeiture account, minus 2800, अगर आप direct transfer कर रहे हो 4200, तो ये आपका आंसर हो जाएगा रॉन्ग। समझ में आ रहा है क्यों रॉन्ग हो जाएगा? आप समझो, यहां पे ध्यान से समझो। हर बार ऐसा नहीं करना है कि चलो डेबिट इतना है, क्रेडिट इतना है, माइनस कर दो, डायरेक्टली जो बचेगा वो ट्रांसफर करेंगे हम कैपिटल रिजर्व में। नहीं, वो कब हो सकेगा? सभी फॉरफिटेड शेयर्स रीइश्यू होंगे तब आप डायरेक्ट कर सकते हो, तब आप डायरेक्ट कर सकते हो। पर अगर सभी शेयर्स रीइश्यू नहीं हो रहे तो आप डायरेक्ट ट्रांसफर नहीं कर सकते हो। तो यहां पे आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैसे कैलकुलेट करना पड़ेगा? लुक एट हियर, इन द केस ऑफ पार्शियल रीइश्यू ऑफ फॉरफिटेड शेयर्स, यहां पे हमारे पास केस है 700 शेयर्स हम रीइश्यू कर रहे हैं, फाइंड आउट एक्चुअल फॉरफिचर अमाउंट क्रेडिट। यहां पे जो हमारे पास है ये जो है वो 1000 शेयर के लिए है, ये जो क्रेडिट है 7000 वो कितने शेयर्स के लिए है? 1000 शेयर्स का फॉरफीचर क्रेडिट है, हमें 700 शेयर का फॉरफीचर क्रेडिट ढूंढना है। सो लुक एट हियर, शेयर फॉरफीचर अमाउंट क्रेडिटेड फॉर 1000 शेयर्स, दैट इज 7000। शेयर फॉरफीचर अमाउंट डेबिटेड, 700 शेयर के लिए जो डेबिट हुआ था वो 2800 था, 1000 शेयर के लिए जो क्रेडिट हुआ था वो था 7000। अब ये जो 1000 शेयर्स वाला क्रेडिट अमाउंट है वो हमें 700 शेयर्स के लिए चाहिए, तो हम वो सिंपल मैथमेटिकल फॉर्मूला से कर सकते हैं। 1000 शेयर्स पे फॉरफीचर अमाउंट 7000 है, सो हाउ मच फॉर 700? सो वी आर गेटिंग 4900, दैट इज क्रेडिट ऑफ शेयर फॉरफीचर अमाउंट फॉर 700। 700 जो रीइश्यू हो रहे वो 700 शेयर्स का फॉरफीचर अमाउंट कितना है? 4900 क्रेडिट। नाउ वी कैन ट्रांसफर फॉरफीचर अमाउंट टू कैपिटल रिजर्व इज 4900 माइनस 2800, दैट इज 2100। क्लियर? तो आपका ट्रांसफर कितना होगा? 2100। समझ में आ रहा है? ध्यान से समझना है। डायरेक्ट ट्रांसफर कब होगा? जब पूरे के पूरे शेयर्स, पूरे के पूरे फॉरफिटेड शेयर्स रीइश्यू होंगे तब डायरेक्ट ट्रांसफर। पर अगर कम शेयर्स रीइश्यू हो रहे हैं तो हमें कैलकुलेशन करना है, प्रोपोर्शनेट कैलकुलेशन ऑफ फॉरफिचर अमाउंट। क्लियर? मूविंग फर्दर, फॉरफिचर एंड रीइश्यू ऑफ शेयर्स विच आर ओरिजिनली इश्यूड एट डिस्काउंट, ये हमारा थर्ड केस। अगर डिस्काउंट से शेयर्स इश्यू हुए हैं और उसको फॉरफिचर और रीइश्यू करना है तो क्या ध्यान में रखना है? देखो, फॉरफीचर के वक्त तो हमने पढ़ा था, हमने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है कि जब डिस्काउंट से शेयर्स इशू होंगे तो फॉरफीचर के वक्त हम वो डिस्काउंट लेंगे। सी हियर, व्हेन शेयर्स आर इशूड एट डिस्काउंट एंड फॉरफिटेड एंड री इशूड, डिस्काउंट से इशू हुए हैं और वो फॉरफीचर और री इशू हो रहा है, देन द अमाउंट ऑफ डिस्काउंट मस्ट बी कंसिडर एट द टाइम ऑफ फॉरफीचर एंड री इशू, रिस्पेक्टिव ऑफ एब्सेंस ऑफ एनी इन्फॉर्मेशन।
कोई भी इंफॉर्मेशन फॉरफीचर और री इश्यू की नहीं दे के रखी है, फिर भी हमें जो ओरिजिनल डिस्काउंट था उतना डिस्काउंट फॉरफीचर और री इश्यू के वक्त लेना है. फॉर एग्जाम्पल लुक एट हियर, ए कंपनी लिमिटेड फॉरफिटेड 2000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच ओरिजिनली इशूड एट 10% डिस्काउंट फॉर द नॉन पेमेंट ऑफ फाइनल कॉल ऑफ रुपीज 3 पर शेयर. दीज शेयर्स री इशूड एट रुपीज 7 पर शेयर. सभी शेयर्स मतलब हम डायरेक्ट ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व वाला, सभी जो फॉरफिटेड शेयर्स है वो री इशू करना है 7 रुपए से. पास इफेक्ट ऑफ फॉरफिचर एंड री इशू. देखो यहाँ पे 2000 शेयर्स है, 10 रुपए का शेयर्स और डिस्काउंट 10% डिस्काउंट दैट इज 1 रुपए डिस्काउंट. सो इफ यू लुक एट हियर, इफ यू गिव फॉरफिचर इफेक्ट 2000 शेयर्स फॉरफिटेड फॉर नॉन पेमेंट ऑफ रुपीज 3, 10 रुपए का शेयर है, 3 रुपए नहीं मिल रहे हैं, 1 रुपए डिस्काउंट है, तो कितने रुपए मिलेंगे? 6 रुपए. समझ में आ रहा है? सो 6 रुपीज रिसीव्ड अमाउंट, कैपिटल कैंसल्ड इज 10 रुपीज 2000 शेयर्स, रिसीव्ड अमाउंट 6 रुपीज ऑन 2000 शेयर्स, नॉट रिसीव्ड 3 रुपीज एंड डिस्काउंट 1 रुपी. क्लियर? और अगर हम इसकी री इश्यू की इफेक्ट देखेंगे, री इश्यू एट रुपीज 7, 10 रुपए का शेयर फॉरफिट हुआ था वो 7 रुपए से री इश्यू, पर जो शेयर्स फॉरफिट हुआ था वो डिस्काउंट से इश्यू हुआ था. तो यहां पे 7 रुपए एक्चुअल रिसिप्ट, 1 रुपया डिस्काउंट और 2 रुपए लॉस ऑन री इश्यू विच इज ट्रांसफर टू शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट. डिस्काउंट हमें लेना ही है. ओरिजिनल अगर शेयर्स डिस्काउंट से इश्यू हुए हैं तो वो डिस्काउंट हम फॉर फ्यूचर और री इश्यू के वक्त लेना ही है. लुक एट हियर, सो दिस इज एन इफेक्ट ऑफ शेयर फॉर फ्यूचर. शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिटेड कैंसल टू शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट. 2000 शेयर्स 6 रुपए मिल रहे टू शेयर फाइनल कॉल दैट इज एरियर्स एंड टू डिस्काउंट ऑन इश्यू ऑफ शेयर्स 2000 एट रुपीज 1 डिस्काउंट क्रेडिट होगा फॉरफीचर के वक्त. अब इसको री इश्यू करेंगे हम. सो बैंक अकाउंट डेबिटेड एक्चुअल कितने रुपए से री इश्यू कर रहे हैं हम? 7 रुपए से. कितने शेयर्स? 2000 शेयर्स. सो बैंक अकाउंट डेबिटेड 2000 शेयर्स विथ 7 रुपीज 14,000. 1 रुपए डिस्काउंट, सो डिस्काउंट ऑन इश्यू ऑफ शेयर्स दैट इज री इश्यू. 2000 शेयर्स 1 रुपी दैट इज 2000 एंड शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट दैट इज लॉस ऑन फॉर फ्यूचर इज 2000 शेयर्स रुपीज 2 पर शेयर. सो 14,000, 4,000 एंड 2000 एंड वी आर इश्यूइंग 2000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच दैट इज 20,000 कैपिटल री इश्यू. सो नाउ डायरेक्टली ट्रांसफर 12,000 फॉर फ्यूचर हियर, 4,000 फॉर फ्यूचर हियर, 12,000 फॉर फ्यूचर क्रेडिट, 4,000 फॉर फ्यूचर डेबिट. डायरेक्टली ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व इज द अमाउंट ऑफ 8,000 शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट डेबिटेड टू कैपिटल रिजर्व. क्लियर? मूविंग फर्दर, फॉर फ्यूचर एंड री इश्यू ऑफ शेयर्स विच आर ओरिजिनली इश्यूड एट प्रीमियम. व्हेन शेयर्स आर इश्यूड एट प्रीमियम एंड फॉरफिटेड एंड री इश्यूड देन अमाउंट ऑफ प्रीमियम If not received, must be considered at the time of forfeiture. ये हमने forfeiture के वक्त देखा था. For reissue of shares, no effect for securities premium is to be given. मतलब अगर premium से issue हुआ है, उसको forfeit करना है और reissue कर रहे हैं, तो उस time पे हमें कुछ ज़्यादा tension वाला नहीं लेना है, क्योंकि direct जो normal reissue करेंगे हम, वही normal reissue की effect हम यहाँ पे देंगे. That is, no premium should be considered while reissuing forfeited shares. For example, a company limited forfeited 2000 shares of rupees 10 each originally issued at 20% premium for the non-payment of final call only. मतलब forfeiture में भी premium नहीं लेना, क्योंकि final call ही है arrears में, और reissue में तो premium लेना नहीं है. These forfeited shares were reissued at rupees 7 per share. Pass necessary effect. Look at here. Cancellation, that is share forfeiture. 2000 shares of rupees 10 each
फाइनल कॉल ₹4 नहीं आ रहा है। सो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, 2 शेयर फॉर फ्यूचर, 2 शेयर फाइनल कॉल अकाउंट। री इश्यू एट ₹7, सो 2000 शेयर ₹7 मिल रहे हैं, दैट इज बैंक अकाउंट, एंड नहीं मिल रहा है ₹3, दैट इज शेयर फॉर फ्यूचर। जितने शेयर्स फॉरफिट किए थे उतने ही शेयर्स री इश्यू हो रहे हैं, मतलब हम डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं शेयर फॉर फ्यूचर को कैपिटल रिजर्व में। सो शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट डेबिटेड टू कैपिटल रिजर्व ₹12,000 माइनस ₹6,000, सो ₹6,000 इज द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। ये आपका क्वेश्चन रहेगा एग्जामिनेशन में। एबीसी कंपनी लिमिटेड फॉरफिटेड दिस शेयर्स एंड री इश्यूड दिस शेयर्स, फाइंड आउट द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। तो कैपिटल रिजर्व में अमाउंट हमें ट्रांसफर करने का कैलकुलेशन करना है। क्लियर? लुक एट हियर सम पॉइंट्स वी नीड टू रिमेंबर फॉर री इश्यू। फॉरफिटेड शेयर्स कैन नॉट बी इश्यूड एट डिस्काउंट, इट इज इलीगल। जो शेयर्स फॉरफिट किए हुए उसको डिस्काउंट से आप इश्यू नहीं कर सकते हो। When shares are issued at discount, that discount must be considered at the time of forfeiture and reissue. ये हम कर चुके हैं। Number 3, when all the forfeited shares are reissued, simply compare debit and credit balance of share forfeiture account and transfer the excess balance to capital reserve. ये हम कर चुके हैं। चारों चार एग्जाम्पल में आपने हमने किया है। सभी शेयर्स अगर फॉरफिट होते हैं तो डायरेक्ट बैलेंस कंपेयर करना है, जो बैलेंस बचता है एक्सेस अमाउंट, दैट इज ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। बट व्हेन ऑल द फॉरफिटेड शेयर्स आर नॉट रीइश्यूड, फाइंड आउट प्रोपोर्शनल फॉरफिचर अकाउंट बैलेंस एंड देन ट्रांसफर कैपिटल रिजर्व एज वी हैव डिस्कस्ड इन दिस सेशन। आगे हमने जो डिस्कशन किया है वो पार्शियल शेयर्स रीइश्यूड। A maximum amount a company can call up on on reissue is equal to amount received from shareholder and amount to be received on reissue. दोनों का total होना चाहिए that a company can call up. Discount on reissue is debited to share forfeiture account instead of discount account. तो ये जो है आपके पास अभी ये जो screen है ये 6 point, these 6 point are very very important. You will have exactly 1 or 2 question from this session. Let's do some MCQs which were asked in previous examination of UGC NET, GSET and GPSC. ये सभी questions पहले आ चुके हैं, हम पहले MCQ समझेंगे फिर उसका explanation और फिर answer देखेंगे, ठीक है? So let's do it here. Question number 1, if the loss on reissue of share is less than amount forfeited, the surplus or profit is transferred to capital reserve. No need to check other options. कोई और option check करना नहीं है। Share forfeiture की जो amount होगी वो हम transfer करेंगे capital reserve में। This is first MCQ. Question number 2. J Limited reissued 2000 shares which were forfeited by crediting share forfeiture account by ₹3,000. मतलब 2000 shares forfeit हुए थे और share forfeiture account credit कितना हुआ था? 3000. These shares were reissued at ₹9 per share. The amount transferred to capital reserve will be how much? Assume that the issue price of share is 10. Option A 3000. ऑप्शन बी 2000, ऑप्शन सी 1000, ऑप्शन डी नील। तो यहां पे हमें पता है कि जो फॉरफिचर की क्रेडिट बैलेंस है वो फॉरफिचर के टाइम 3000 थी। नाउ वी हैव टू फोकस ऑन इफेक्ट ऑफ री इश्यू। सो लुक एट द इफेक्ट ऑफ री इश्यू। री इश्यू ऑफ 2000 शेयर्स एट ₹9 ईच, एट ₹9 ईच। सो बैंक अकाउंट डेबिटेड ₹9 मल्टीप्लाइड विथ 2000, शेयर फॉरफिचर अकाउंट डेबिटेड ₹1 नहीं मिल रहा है, 2 शेयर कैपिटल। तो यहां पे शेयर फॉरफिचर डेबिट कितना हुआ? 2000। अब आप क्वेश्चन में देखिए, जे लिमिटेड रीइश्यूड 2000 शेयर्स विच वेयर फॉरफिटेड बाय क्रेडिटिंग शेयर फॉरफिचर अकाउंट बाय 3000। 3000 क्रेडिट था, 2000 डेबिट हुआ। हाउ मच अमाउंट इज टू बी ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व? तो यहां पे आपके पास आंसर मिल रहा है 3000 माइनस 2000, सो द आंसर इज 1000। सो सी इज द राइट ऑप्शन।
1,000 rupees is transferred to capital reserve. Moving to the next question, Z and Company Limited forfeited 100 shares of rupees 10 each for non-payment of final call of rupees 2 per share. All the forfeited shares were reissued at rupees 9 per share. What amount will be transferred to capital reserve? देखो आगे वाले जो एमसीक्यू था उसमें क्या दिया था, क्रेडिट अमाउंट दे के रखा था, मतलब फॉरफिचर के इफेक्ट उन्होंने दे रखी थी. हमने क्या किया, रीइश्यू की इफेक्ट देखी और बैलेंस को कंपेयर किया. यहां पे हम फॉरफिचर भी करेंगे, रीइश्यू भी करेंगे, तभी हमें पता चलेगा कि कैपिटल रिजर्व में कितना ट्रांसफर करना है. सो लुक एट हियर, फॉरफिचर ऑफ 100 शेयर्स फॉर रुपीज 2 एरियर्स, मतलब यहां पे 8 रुपए मिल रहे हैं. सो शेयर फॉरफिचर क्रेडिट रिसीव्ड अमाउंट दैट इज 100 मल्टीप्लाइड विथ 8 एंड नॉट रिसीव्ड दैट इज 200. हमें यहां पे शेयर फॉरफिचर की अमाउंट जरूरत है, तो यहां पे 800 है क्रेडिट. रीइश्यू देखते हैं, रीइश्यू ऑफ 100 शेयर्स एट रुपीज 9. सो बैंक अकाउंट डेबिटेड एक्चुअल 9 रुपए मिल रहे हैं. शेयर फॉरफिचर अकाउंट डेबिटेड 1 रुपए लॉस टू शेयर कैपिटल. अब यहां पे देखो, शेयर फॉरफिचर क्रेडिट कितना था, 800. शेयर फॉरफिचर डेबिट कितना हुआ, 100. सो हाउ व्हाट अमाउंट विल बी ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व. अब आपके पास डायरेक्टली आंसर है, 800 माइनस 100. सो द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, 700 इज द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व. एकदम इजी है. देखो आप कंसेप्ट थ्रू जाओगे तो एकदम इजी है. बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इसको स्किप कर देते हैं कि भाई हमें क्वेश्चंस सॉल्व नहीं करना है, कैलकुलेशन में पढ़ना नहीं है. बट ये बहुत ही इजी है, आप समझ लो. इससे इजी कोई मेथड है ही नहीं इस चैप्टर को समझने के लिए, इस टॉपिक को, इस कंटेंट को समझने के लिए इससे कोई इजी मेथड नहीं है. मूविंग टू द नेक्स्ट एमसीक्यू, डिस्काउंट अलाउड ऑन रीइश्यू ऑफ फॉरफिटेड शेयर्स इज डेबिटेड टू शेयर फॉरफ्यूचर अकाउंट. रीइश्यू के टाइम पे जो डिस्काउंट रहेगा वो कहां पे ट्रांसफर करेंगे हम, दैट इज अ लॉस ऑन रीइश्यू इज ट्रांसफर टू शेयर फॉरफ्यूचर अकाउंट. क्लियर, the discount at the time of reissue should never be debited to discount account but it is transferred to share forfeiture account. So the right answer is option B, discount allowed on reissue of forfeited share is debited to share forfeiture account. It's a very easy. Moving to the next question, balance of forfeited share account after reissue of forfeited shares is transferred to, कहां पे ट्रांसफर करते हैं. डायरेक्ट आंसर आपके पास है, यस और नो, फॉरफिचर की बैलेंस हम कहां पे ट्रांसफर कर रहे हैं, वी आर ट्रांसफरिंग बैलेंस टू कैपिटल रिजर्व. सो द राइट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, कैपिटल रिजर्व अकाउंट. बैलेंस ऑफ फॉरफिटेड शेयर शेयर अकाउंट आफ्टर री इश्यू ऑफ फॉरफिटेड शेयर इज ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व. मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, X Limited forfeited 40 shares of rupees 10 each and on which rupees 4 per share were paid. If the forfeited shares are reissued at rupees 8 per share paid up, what is the minimum price the company must charge? मतलब 40 shares है 10 रुपए का, उसमें से 4 रुपए मिले हैं. कितने रुपए मिल रहे हैं, 4 रुपए मिल गए. अभी उसको reissue करना है, 8 paid up, उसकी जो रीइश्यू है वो 8 रुपए, फुल्ली पेड अप नहीं है, पार्टली पेड अप है 8 रुपीज. सो व्हाट इज द अमाउंट ऑफ मिनिमम प्राइस अ कंपनी कैन चार्ज, रुपीज 2 पर शेयर, 4 पर शेयर, 10 पर शेयर, 8 पर शेयर. लुक एट हियर, रिसीव फ्रॉम ओल्ड शेयर होल्डर्स 4 रुपए मिले हैं. अभी जो रीइश्यू प्राइस कितनी है, 8 रुपए है. तो हमारा कंसेप्ट क्या बोलता है कि टोटल रिसीव्ड फ्रॉम ओल्ड शेयर होल्डर एट द टाइम ऑफ रीइश्यू दोनों का जो टोटल होना चाहिए वो पेड अप अमाउंट होना चाहिए. तो यहां पे ऑलरेडी 4 रुपए मंगवाए हैं, टोटल पेड अप वैल्यू ऑफ शेयर इज 8 रुपीज, अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम ओल्ड शेयर होल्डर 4 रुपीज. सो अमाउंट टू बी चार्ज विथ रीइश्यू रुपीज 4. सो रीइश्यू ऑफ शेयर एट द टाइम ऑफ रीइश्यू कंपनी मस्ट चार्ज रुपीज 4. सो द राइट ऑप्शन इज
बी ₹4 पर शेयर। ये जो कंडीशन है इसको आप ध्यान से समझना। अगर यहां पे ₹10 पेड अप होता, ये पार्टली पेड अप की जगह यहां पे अगर ₹10 पेड अप होता तो यहां पे आपका आंसर कितना होता, कमेंट इन द कमेंट बॉक्स। इसी एग्जांपल को आप यहां पे सिर्फ 8 पेड अप है उसको 10 पेड अप कर लो तो आपका आंसर कितना आएगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। सो आई एम गिविंग यू 2 प्रैक्टिकल एग्जांपल फॉर सेल्फ प्रैक्टिस, उसका जो आंसर आएगा वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। क्या ट्रांसफर कर, आपका आपको क्या कैलकुलेट करना है, द अमाउंट ऑफ फॉरफिचर अकाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। लुक एट द एग्जांपल, ए कंपनी फॉरफिटेड 200 शेयर्स ऑफ ₹10 ईच इश्यूड एट अ डिस्काउंट ऑफ 10% ऑन विच ₹1200 हैड बीन पेड। 1200 रुपये मिल गए हैं 200 शेयर्स पे, तो अगर हम उसको डिवाइड करेंगे तो 6 रुपये मिल गए हैं, 10 रुपये का शेयर है, 10% डिस्काउंट, 6 रुपीज रिसीव्ड, 1 रुपये डिस्काउंट, 3 रुपीज नॉट रिसीव्ड। सो ये आपकी फॉरफिचर की इफेक्ट। दिस शेयर्स वर रीइश्यूड टू वन ऑफ द डायरेक्टर ऑन पेमेंट ऑफ ₹1500, मतलब रीइश्यू के वक्त पे बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है 1500 से। फाइंड आउट द अमाउंट टू बी ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। दिस इज अ केस ऑफ शेयर्स इश्यूड एट डिस्काउंट एंड रीइश्यूड। सो जो डिस्काउंट है इश्यू के टाइम का, वही डिस्काउंट हमें फॉरफिचर और रीइश्यू में भी काउंट करना है। सॉल्व दिस क्वेश्चन, कमेंट योर आंसर इन द कमेंट बॉक्स। दिस इज द मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट कंटेंट। सी माय डियर स्टूडेंट, अगर आपको ये आ जाता है तो आपके 2 मार्क्स सिक्योर हो गए, और UGC नेट और GSET ऐसे 2 मार्क्स मिलके बनती है। क्लियर। वन मोर क्वेश्चन, अ कंपनी फॉरफिटेड 500 शेयर्स ऑफ ₹10 ईच इश्यूड एट प्रीमियम ऑफ 10% फॉर द नॉन पेमेंट ऑफ फर्स्ट कॉल ₹2 एंड सेकेंड एंड फाइनल कॉल ₹3। 500 शेयर्स, 10 रुपये का शेयर्स प्रीमियम है, पर प्रीमियम ऑलरेडी मिल चुका है क्योंकि यहां पे बोला गया है नॉन पेमेंट ऑफ फर्स्ट एंड सेकेंड कॉल, मतलब ₹10 में से ₹3 फाइनल कॉल, ₹2 फर्स्ट कॉल, ₹5 नहीं मिल रहे। आउट ऑफ ₹10 ₹5 रिसीव्ड, ₹5 नॉट रिसीव्ड, फॉरफिचर करना है। आउट ऑफ दिस फॉरफिटेड शेयर्स 200 शेयर्स वेर रीइश्यूड एट डिस्काउंट ऑफ 10%। 200 शेयर्स, मतलब यहां पे आपको प्रोपोर्शनेट अमाउंट कैलकुलेट करना है जो हमने सेशन में किया है। पार्टली फॉरफिटेड शेयर्स रीइश्यूड, फॉरफिटेड 500 शेयर, देखो 500 फॉरफिटेड है और रीइश्यू कितना हो रहा है 200, तो आपको ये कैलकुलेट करना है। ये दोनों क्वेश्चन GPSC में पूछे गए क्वेश्चन है, ये दोनों जो क्वेश्चन, अगले जो हमने MCQs किए वो थे UGC नेट और GSET, उसमें से एक क्वेश्चन था GPSC का, पर ये जो क्वेश्चन है दिस वॉज आस्क इन प्रीवियस GPSC एग्जामिनेशन फॉर GES क्लास 2। सॉल्व द क्वेश्चन एट योर होम, कमेंट इन द कमेंट बॉक्स। द अमाउंट ऑफ कैपिटल रिजर्व, जो भी शेयर फॉरफिचर की अमाउंट होगी वो आप कैपिटल रिजर्व में कितनी ट्रांसफर कर रहे हो वो आपको कमेंट करना है। क्लियर। सो टेक केयर, स्टे एट होम, स्टे सेफ। थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे। जय हिंद, जय भारत।